अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अरशद वेटनरी क्लिनिक यूट्यूब चैनल पे वेलकम। वीडियो में ऑस्ट्रालॉर्प मुर्गियों के बारे में मालूमात दी जाएंगी, जिसमें इसकी पहचान की बात होगी, इसके बिहेवियर यानी बर्ताव की बातें होंगी, इसके साइज़ वज़न की बातें होंगी, सेहत के वाले से, इसके हाउस के वाले से यानी कि मुर्गी खाने के वाले से, इनमें नस्ल कशी, एग्स के वाले से, उनके कलर के वाले से, साइज़ के वाले से और अंडे की स्टेज के वाले से बातें होंगी। तो मैं आपसे शेयर करता चलूँ कि इसके काले पर होते हैं, अगर आप उनको सूरज की रोशनी में रखें तो उनमें आपको नीला, बनफशी या सब्ज़ शेड नज़र आएगा। भरपूर सीना नज़र आएगा, यानी कि फुल ब्रेस्ट होती है इनकी। इन मुर्गियों के जो वेटल होते हैं यानी कि बैद, इनकी कौंब और इनके कान की लो सुर्ख होनी चाहिए। नाखन इनके सफ़ेदी माइल होने चाहिए। ग्रेइश ब्लैक आपको इनकी टांगों के ऊपर बाज का टच नज़र आता है। आगाज़ में जो इनकी गर्दन होती है उस पे आपको कुछ सफ़ेद बाल नज़र आते हैं, जो बाद में काले होते जाते हैं। आंखों की अतराफ में भी आपको कुछ सफ़ेद बाल नज़र आते हैं। इसकी कॉम्ब अपराइट होनी चाहिए, सीधी ऊपर की जानब। ज़्यादा से ज़्यादा उसमें 7 पॉइंट आपको नज़र आने चाहिए। इनके वज़न की और इनके साइज़ की बात करूं तो ये दो साइज़ की वैरायटीज़ में होते हैं, एक स्टैंडर्ड में और दूसरा बेंटम में। जो स्टैंडर्ड वाले होते हैं वो हैवी होते हैं, वो ज़्यादा वज़नी होते हैं, और जो बेंटम में होते हैं वो आपको निस्बतन छोटे नज़र आते हैं, छोटे दस्तयाब होते हैं। जो स्टैंडर्ड वाले होते हैं, जो हैवी होते हैं, उनमें रूस्टर आपको तकरीबन 3.5 से लेके 4.5 केजी तक दस्तयाब हो जाता है, और जो मुर्गियाँ होती हैं वो आपको 2.5 से 3.5 किलो के दरमियान दस्तयाब हो जाती हैं। जबकि जो बेंटम होते हैं वो 800 ग्राम से लेके 1 किलो तक की फ़ीमेल होती है, और जो मेल होता है उसका जो रूस्टर होता है वो 900 ग्राम से 1200 ग्राम के दरमियान होता है। हेल्थ के वाले से बात करूँ, सेहत के वाले से बात करूँ, तो सेहत बरकरार रखने के वाले से इसका कोई बड़ा मसला नहीं है। इसकी इम्यूनिटी, इसके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त बहुत मज़बूत होती है, बेहतरीन सेहत की अमल होती है। आम कहा जाता है कि 6 से 10 साल तक इसका दुरानिया होता है, अगर इसकी अच्छी तरह से मैनेजमेंट की जाए। हालांकि ये गर्मी को बेहतरीन तरीके से बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन उसके बावजूद आप अगर इसकी हेल्प करते हैं, इसका शेड देते हैं, इसको आप साया देते हैं, तो ये हीट स्ट्रोक से अपने आप को बचा लेती है। जैसे कि दूसरी ब्रीड्स के अंदर, नाजुक ब्रीड्स के अंदर, उनके चिक्स के अंदर ये मसाइल आ जाते हैं कि उनकी गर्दन मुड़ना शुरू हो जाती है, पंजा मुड़ना शुरू हो जाता है। इस तरह की अलामात आपको इस ब्रीड के अंदर बहुत कम या बिल्कुल ना होने के बराबर नज़र आती हैं। फिर भी आपने तवज्जो देनी है, भरपूर आपने इसकी मैनेजमेंट रखनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आपने ये देखना है इसके अंदर कि इनके अंदर पैरासाइट्स तो नहीं किसी किस्म के, कोई तफैलियत तो नहीं इनके अंदर आ रहे। आप किसी भी किस्म का मुर्गी खाना इनके लिए बना रहे हैं, बंद कमरा बना रहे हैं, या अलग से आप इसके लिए पिंजरा बना रहे हैं, या फ्री रेंज बना रहे हैं, तो एक एडल्ट चिकन जो होता है, जो बड़ा चिकन होता है, उसको कम से कम आपने 4 से 5 स्क्वायर फुट के दरमियान आपने जगह देनी है। लेकिन इन्हीं बर्ड्स को अगर आपने फ्री रेंज में भी लेके जाना हो तो वो आपने उन्हें फिर ज़्यादा जगह देनी होती है। सबसे ज़्यादा आपने ध्यान रखना होता है प्रीडेटर्स का। चूहा, बिल्ली, कुत्ता, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, ये इन बर्ड्स से दूर ही रहें तो ज़्यादा बेहतर होता है। ब्रीडिंग के वाले से बताऊं तो ब्रीडिंग में ये बहुत अच्छे होते हैं, नस्ल कशी में बहुत बेहतरीन किस्म के होते हैं। फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि आपने मुर्गी मुर्गा की रेशो किस तरह से रखी हुई है। आम तासुर ये है कि 1-10 से, यानी कि एक रूस्टर 10 मुर्गियां अगर आप रखते हैं, एक मुर्गा 10 मुर्गियां, तो उससे आपको बेहतरीन फर्टिलिटी दस्तयाब होती है, अच्छी हैचबिलिटी आती है। लेकिन अगर आप इसकी 1-8 भी रेशो रखेंगे तो उससे भी आपको नताइज बड़े बेहतरीन किस्म के मिलते हैं। एग्स के वाले से ये बड़ी बेहतरीन किस्म की लेयर है। 250 इसके अंडे, 250 तक इसका आम तासर है कि यहाँ तक इसके एग्स आते हैं। लाइट ब्राउन अंडे सालाना आपको इतनी मिकदार में देती है, यानी कि 5 अंडे फ़ी हफ्ते के लिहाज से तवक्को कर सकते हैं। लेकिन आपका इस चीज़ पे बिलीव नहीं होना चाहिए, आपको इस चीज़ पे ग्रिप होनी चाहिए कि आपने इसको खुराक मयारी किस्म की देनी है। इसकी लाइट की जो टाइमिंग है वो आपने एडजस्ट रखनी है। उस लाइट के वाले से वीडियो इसी चैनल के ऊपर मौजूद है। तो अगर आप मैनेजमेंट ठीक रखते हैं, अगर आप इनको बीमारियों से महफूज रखते हैं, तो ये आपको 300 से लेके 325 तक, और सालाना इस मुर्गी का जो ऑलरेडी से रिकॉर्ड है कि 360 से 364 अंडे, तो कम अज़ कम आप 325 से 350 अंडे अपनी बेहतरीन मैनेजमेंट के ज़रिए ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा ब्रूडी किस्म की हैंड्स नहीं होती, अच्छी हैंड्स नहीं होती, ना ही ये बहुत ज़्यादा इस आदत के अंदर जाती हैं। लेकिन बहुत माहिर इंसान हो, कोई माहिर फार्मर हो, वो इनकी आदत अगर बनाए तो फिर वो उनको ब्रूडी में ढाल सकता है, लेकिन है बड़ा काम मुश्किल। कलर के वाले से बात करूँ तो ब्राउन से लेके लाइट ब्राउन एग्स देते हैं ये। साइज़ इनका मीडियम से लेके लार्ज तक होता है। ये जो बर्ड्स होते हैं ऑस्ट्रेलॉर्प के, ये थोड़ा सा जल्दी अंडों पे आ जाते हैं दूसरे बर्ड्स की निस्बत, बशर्ते कि आपने बॉडी वेट इनका अचीव किया हो। आपने जब भी इनको मैच्योरिटी पे अगर जल्दी लेके आ जाते हैं, बॉडी वेट आप अचीव कर लेते हैं अपनी अच्छी मैनेजमेंट से और बेहतरीन किस्म की मायारी मतवाज़न ग़िज़ा से,
तो ये आपको 16वें हफ्ते से ही एग्स प्रोडक्शन देना शुरू कर देते हैं। दूसरे रंगों की बात करूं तो मज़ीद रंगत में इनमें नीला, सफ़ेद और चमड़े की रंगत का ये सुनहरी या गंदमी किस्म के शेड होते हैं, लेकिन ये बहुत बहुत रेयर होते हैं। मुकम्मल काली आंखें होती हैं, ओरिजिनल ब्लड लाइन की ये पहचान होती है। और उससे पहले जो मैंने आपको अलामात बताई हैं, बहुत ही दोस्ताना किस्म का इनका बिहेवियर होता है, बर्ताव होता है। आगाज़ में ये शर्मीले होते हैं जब आपके पास चिक्स आते हैं या पट्ठियाँ आती हैं या मुर्गियाँ आती हैं, लेकिन जैसे जैसे आप इनके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं, आप इनकी खिदमत करते हैं, तो फिर ये बहुत ही अच्छे किस्म के पेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं आपके लिए, इवन के बच्चों के लिए। फॉरेजिंग बहुत पसंद है इन्हें। हशरात, कीड़े मकोड़े वगैरह प्रोटीन का सोर्स ये अपने लिए ढूंढ लेते हैं अगर आपने इनको खुली जगह पे रखा हुआ है। माहौल से बड़ी बेहतरीन किस्म की मुताबिकत रख लेते हैं। जिस भी इन्वायरमेंट में आप इन्हें लेके आते हैं उससे ये मुताबिकत रख लेते हैं। अतराफ में बाड़ लाजमी लगाएं अगर आपने इनको फ्री रेंज रखा हुआ है। आगाज़ में ये जो बर्ड होते हैं इनकी रंगत काली थी, वक्त के साथ साथ रंगत में तनू आता गया, मुख्तलिफ अक़साम की रंगत इसकी आती गई। जितने भी हजरात जो बैकयार्ड चिकन रेजिंग करते हैं उनके लिए ये बड़ी फेवरेट किस्म की ब्रीड है। इंग्लैंड से ऑस्ट्रेलिया में इसको इंपोर्ट किया गया था। अगर मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताता चलूँ तो आगाज़ में आर्पिंगटन्स को RIR के साथ, यानी कि रोड आइलैंड रेड के साथ, लैंगशैन, माइनार्का और वाइट लेग हॉर्न के साथ, और फिर प्लाइमथ रॉक, इन ब्रीड्स का आपस में क्रॉस ब्रीड करवा के फिर इस क्रॉसिंग से एफर्ट्स जो उनकी निकली उसका जो एंड पॉइंट निकला वो ब्लैक ऑस्ट्रेलॉर्प ब्रीड लिया गया। इस क्रॉसिंग का मकसद ये था कि आर्पिंगटन से ज़्यादा बड़े साइज़ और ज़्यादा तादाद के अंडे लिए जाएं, और ये तजर्बा कामयाब भी रहा। आगाज़ में 310 से 364 अंडे लिए गए सालाना, लेकिन ये तादाद वक्त के साथ साथ कम हो गई। अंडा देने की दिलकश खासियत की वजह से ये इंतहाई दिलचस्प और तवज्जो का मरकज़ बनती गई। आज भी हमारे मुल्क के अंदर और दूसरे ढेर सारे ममालिक के अंदर इस मुर्गी को बैकयार्ड चिकन रेजिंग के तौर पे या एग पर्पज़ के लिए या मीट पर्पज़ के लिए रखना एक बहुत ही फेवरेट और पसंदीदा किस्म का शोबा है। फ़र्क किस चीज़ से पड़ गया है कि जो इस ब्रीड को इम्प्योर कर दिया गया है। इम्प्योर किस तरह से होती है कि जब आप दूसरे बर्ड्स के साथ इनकी क्रॉसिंग करवा रहे होते हैं, तो जब ब्लड लाइन प्योर नहीं रहती फिर आपकी मैनेजमेंट भी फेल होना शुरू हो जाती है। आप उसको लेके चल रहे होते हैं इस लिहाज से कि ये मेरे पास प्योर ब्लड लाइन है और ये मैं प्योर ऑस्ट्रेलॉर्प, प्योर ब्लैक ऑस्ट्रेलॉर्प को आगे लेके चल रहा हूँ। इतने हफ्ते में मैंने इससे ये वाले मकासद, ये ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने हैं, लेकिन एक्चुअली वो प्योर नहीं होती और आपकी सारी की सारी मैनेजमेंट फेल हो रही होती है। इसलिए बिल्कुल जो आपका ट्रस्टेड सोर्स है, जो आपका काबिल एतमाद सोर्स है, वहाँ से आपने ये चिक्स लेने इसके। अगर हो सके तो आप इसके ब्रीडर्स लेके ख़ुद उनकी रेजिंग करके इस कारोबार को मज़ीद तोसी दे सकते हैं। मैं बहुत जल्द कोशिश करूंगा कि जितने भी हजरात जो कि बिल्कुल प्योर ब्लड लाइन सेल कर रहे हैं, बिल्कुल प्योर ऑस्ट्रेलॉर्प चिक्स सेल करते हैं, पट्ठियाँ सेल करते हैं, चिकन सेल करते हैं, रूस्टर सेल कर रहे हैं, उन सब का एक ग्रुप बना के तो मैं उनको एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करूँ कि जिस जिसको प्योर ब्लड लाइन चाहिए, जिस जिसको प्योर ब्लैक ऑस्ट्रेलॉर्प बर्ड चाहिए, वो उन्हें आसानी वहाँ से दस्तियाब हो सके। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए भरपूर हेल्पफुल होगी। अपना ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।